أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله حضرات گرامی آداب و حقوق کے سلسلہ وار دروس میں کل ہم نے شروع کیا تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب و حقوق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب و حقوق میں چند باتیں ہم معلوم کیے تھے انہی میں سے ایک بات ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجہ محبت ہو یہ نبی کے آداب اور حقوق میں سے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجہ محبت ہو صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والذی نفس بیدی اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک پکا مومن نہیں ہو سکتا ہے حتی اکون احب الیہ من ولدہ و والدہ و الناس اجمعین جب تک کہ میں اس کے پاس اس کے اولاد والدین اور تمام انسانوں میں زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اللہ کے رسول آپ میرے پاس بہت محبوب ہیں مگر میری جان کے مقابلے میں نہیں تو نبی نے فرمایا کہ عمر تمہارا ایمان ابھی مکمل نہیں ہوا ہے جب تک میں تمہارے نزدیک تمہاری ہر چیز سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں تو حضرت عمر نے کہا کہ ابھی آپ میرے نزدیک میری جان سے زیادہ محبوب ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الان یا عمر اے عمر ابھی آپ ایمان کے آخری اور اونچے درجے کو کمال کے درجے کو پہنچ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت سب سے بڑھ کے ہونا چاہیے اور یہی وجہ ہے کہ صحابہ اکرام اپنی جان سے بڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے پوچھا کہ بھائی یوسف علیہ السلام زیادہ خوبصورت یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ خوبصورت ہے تو اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کیا بہترین بات کہی انہوں نے کہا کہ یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کے سامنے عورتوں نے انگلیاں کاٹ کے رکھ دی لیکن ہمارے نبی کی خوبصورتی دیکھیے کہ آپ کی خوبصورتی کے سامنے عرب کے بڑے بڑے سرماؤں نے اپنی جان اور اپنی گردنیں کٹوا کے رکھ دی ہے عرب کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام جانصار انہوں نے آپ کی وجہ سے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا مال کا نذرانہ پیش کیا وطن عزیز کو قربان کیا
हर एतबार से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास ज़्यादा महबूब थे। उलमा किराम ने लिखा है कि किसी से मोहब्बत होती है, उल्फत और अपनाइयत होती है तीन चार असबाब की बुनियाद पर। लिहिस्सिही, यानी पहली वजह उसके ज़ाहरी खूबसूरती की वजह से किसी से मोहब्बत होती है। दूसरी चीज़ वली कमाली, उसके जमाल के साथ साथ उसके कमालात। किसी आदमी के पास इतनी सलाहियत है, इतनी काबिलियत है, इतने कमालात हैं कि उसके कमालात, उसकी सलाहियत, उसकी काबिलियत को देखकर आदमी उससे मोहब्बत करता है। तीसरी चीज़ वली एहसानी, किसी के एहसान की वजह से उससे मोहब्बत होती है कि उसके एहसानात इतने ज़्यादा हैं, उसके एहसानात की वजह से, एहसासात की वजह से उनसे मोहब्बत होती है। और चौथी चीज़ वली अखलाकी, किसी के अखलाक व किरदार की वजह से उससे मोहब्बत होती है कि फला आदमी के अखलाक कितने अच्छे हैं, उसके किरदार, उसके बिहेव और उसका कैरेक्टर कितना अच्छा है, उसकी वजह से मोहब्बत होती है। ये चार असबाब हैं किसी से मोहब्बत होने के लिए। एक तो उसके जमाल, दूसरा उसके कमाल, तीसरा उसके अखलाक, चौथे उसके एहसानात। अहले इल्म ने लिखा है ये चार चीज़ें एट ए टाइम किसी इंसान के अंदर हो बहुत मुश्किल है कि वो खूबसूरत भी हो, अखलाक व किरदार के मालिक भी हो, बेहतरीन कमालात, सलाहियत, काबिलियत भी हो और साथ साथ उसके अखलाक व कैरेक्टर और उसके एहसानात भी हो। कोई एक चीज़ होती तो कोई एक चीज़ नहीं होती है, कोई दो तीन चीज़ें होती तो एक नहीं होती है, लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ये चारों के चारों चीज़ें अतम दर्जे में मौजूद थी। ये चारों चीज़ें बदर्जे अतम मौजूद थी। अल्लाह अकबर, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम है कि आपसे हर चीज़ से ज़्यादा मोहब्बत क्यों होनी है, क्योंकि आपके पास जो जमाल है, आपके पास जो कमाल है, आपके पास जो अखलाक व किरदार हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात और एहसासात जो हैं इस उम्मत पर किसी और के नहीं हैं। तो आपसे हर एक से ज़्यादा मोहब्बत होनी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी खूबसूरती के ताल्लुक से अभी मैंने अर्ज़ किया। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती है, चौदहवीं की रात थी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सुर्ख लिबास में टेरेस पे घूम रहे थे, तो मैं कभी आसमान के चांद को देखती थी और कभी ज़मीन के चांद को देखती थी, तो मुझे ज़मीन के चांद आसमान के चांद से ज़्यादा खूबसूरत लगते थे। अल्लाह अकबर, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी खूबसूरत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमालात आपको क्या बताऊं कि आपके क्या क्या कमालात, दुनिया ने आज तक ऐसे इंसान न देखा है और ना ही क़यामत की सुबह तक देख सकता है। आप थे ज़ाहिरी तौर पर अनपढ़, आपको पढ़ना ने लिखना नहीं आता था, लेकिन उलूम फ़नून, इल्म, दानिश, हिकमत के समंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। ये खुद एक मोजज़ा है, मोजज़ा है। क्यों? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपको लिखना पढ़ना आता तो आपको किसी उस्ताद के पास जाके लिखना पढ़ना पड़ता था, तो लाजिमी माने में यही कुफार और मुशरिकीन आप पे इल्ज़ाम लगाते कि इनके उस्ताद जो इनको लिखवा के दिए, पढ़वा के दिए, वही आके पेश करते हैं। खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होती थी और कुछ सहाबा इकराम वही लिखते थे, तो कुफार मुशरिकीन ने इस पर भी रिमार्क किया कि ये जो सहाबा इकराम लिख कर देते हैं, यही ये पढ़ के सुनाते हैं, इनको कुछ आता वाता नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिखना पढ़ना नहीं आता था, फिर भी आपने इतना बेहतरीन कलाम सुनाया, ये खुद इस बात की दलील है कि ये एक मोजज़ा है, कोई आम इंसान ये नहीं कर सकता है, ये आपके बहुत बड़ा कमाल है। आपके कमालात, आपके फरमोदात, आपके जो तालीमात हैं,
आपने जो हिकमत की बातें बताई, दानाई की बातें बताई हैं, ये इतने ज्यादा हैं, आपके कमालात को आप ख़त्म करके, गिन के शुमार करके ख़त्म नहीं कर सकते हैं। अहले इल्म ने आपके दलाइल नबुव्वा के नाम से कि आपके नबुव्वत के जो कमालात मुजज़ात हैं वो बयान किए और 100 से ज़्यादा जिक्र किए हैं, 100 से ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमालात जिक्र किए हैं। आपके अखलाक व किरदार की अगर बात करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक व किरदार, रब्बे कायनात ने अर्श अजीम से इस बात की गवाही दी, इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, ऐ नबी आप अखलाक व किरदार के सबसे ऊंचे मेयार पर फाइज हैं, अखलाक व किरदार के सबसे ऊंचे मेयार पे आप फाइज हैं, ये रब्बे कायनात की गवाही है। और आपकी नबुव्वत की दलील के तौर पर आपके अखलाक को पेश किया गया, आपने सबसे पहले जो तालीम दी, सबसे पहले दावत तबलीग का काम शुरू किया, तो आपने तौहीद से पहले, शिर्क से रोकने से पहले, ईमान से पहले अपने अखलाक को पेश किया। आप पर जब ये वही नाजिल हुई, फस्ता बिमा तुमर, जो हुक्म आपको मिला है, आप 3 साल 3.5 साल तक छुप छुप कर दावत और तबलीग का काम किए हैं, अभी वक्त आ चुका है कि आप अलल ऐलान डंके की चोट कहो। आप पर जब ये वही नाजिल हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस जमाने का मीडिया था, उस जमाने का स्टेज था सफा की पहाड़ी, आप सफा की पहाड़ी पे खड़े हो गए, आपने उस जमाने के मीडिया को, उस जमाने के स्टेज को इस्तेमाल किया, मगर मीडिया की गलतियों को आपने छोड़ दिया। उस जमाने में किसी को अगर अहम पैगाम देना होता था तो सफा की पहाड़ी पर नंगा खड़े हो जाते थे और लोगों से कहते, लोगों अननदीरुल औरियान, मैं नंगा डराने वाला हूं, आ जाओ अहम बात बताने वाला हूं, सारे मक्के के लोग वहां जमा हो जाते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, स्टेज का इस्तेमाल किया, मीडिया का आपने इस्तेमाल किया, मगर आप कपड़े नहीं उतारे, आपने फरमाया मैं नंगा नहीं, अना नदीरुल मुबीन, मैं खुला डराने वाला हूं, लोगों जमा हो जाओ, जमा हो जाओ, सारे लोग जमा हो गए, तो आपने सबसे पहले अपने अखलाक को, किरदार को पेश किया, फरमाया लोगों बताओ, तुमने मेरी 40 साल की जिंदगी के 40 पन्ने पढ़े हैं, 40 पन्ने देखे हैं, बताओ मेरे अखलाक और किरदार में कोई दाग और धब्बा तुमने पाया है, मैंने झूठ कहा, धोखा दिया और गाली गलौज किया और किसी तरह के कोई गलत काम किया, आप मुझे दिखा दो। सारे लोगों ने बैक जुबान कहा, मा जर्रबना अलैकल कदीब कत्तु, हमने कभी कभी आप पर किसी झूठ का तजुर्बा नहीं किया है, आप पर कभी हमने झूठ का तजुर्बा नहीं किया है, आप बेहतरीन अखलाक व किरदार के मेयार पे फाइज हैं, ये गैरों की गवाही है। वल फदल मा शहीदत बिहिल आदा, सबसे बड़ी फजीलत की बात वो होती है कि दुश्मन भी उसको इकरार करने पर मजबूर हो, ये सबसे बड़ी सलाहियत और काबिलियत की बात होती है, दुश्मन भी गवाही दिए आप अखलाक के ऊंचे मेयार पर फाइज हैं और आपने अपने अखलाक को सबसे पहले पेश किया, यह आपके अखलाक, अल्लाह अकबर। आपके अखलाक के बारे में अगर बयान किए जाए घंटों ना काफी है कि आपने कैसे कैसे सलूक किया है। अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिन्होंने 10 साल तक आपकी खिदमत की, उन्होंने कहा कि नबी ने कभी ना मुझे डांटा, ना डपटा, ना मारा, ना पीटा, मैंने ऐसे मुअल्लिम कभी नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का रोब दबदबा था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखलाक के मेयार को बयान किया है, अच्छे अखलाक किसको कहा जाता है, अहले इल्म ने लिखा है, अच्छे अखलाक बदलुन नदा कफुल अदा, कि आप अपनी जात को मुफीद बनाया करो, अपनी जात से किसी को तकलीफ ना दो, अपनी जात को मुफीद बनाया करो, कि आपकी जात से मुआशरे को, सोसाइटी को फायदा होना चाहिए, बेलौस खिदमत किया करो, बेलौस खिदमत किया करो, और फिर इसी तरह से ना सिले की उम्मीद, ना सवाब की तमन्ना, ना तारीफों की उम्मीद हो, बल्कि बेलौस आप काम करो,
और आपकी जात को मुआशरे सोसाइटी के लिए मुफीद बनाया करो। आप अगर कम से कम अपनी जात को मुआशरे और सोसाइटी के लिए मुफीद नहीं बना सकते तो अखलाक का ये मेयार है कि आप अपनी जात से किसी को तकलीफ ना दो, कि आपकी जात से मुआशरे सोसाइटी में कोई खैर ना रुके, कोई खैर का काम आपसे ना रुके, बल्कि आपको चाहिए कि आप कफ अदा यानी तकलीफों को रोक लें, अपनी जात से किसी को तकलीफ ना दें। और फिर इसी तरह से तलाकतुल वज्ह, लोगों से मिले तो मुस्कुराते चेहरे के साथ मिले, मुस्कुराते चेहरे के साथ मिले, साफ खुले दिल के साथ मिला करें। ऐसा ना हो कि सीने में कीना भर के रखे हैं, सीना बेकीना हो और मिले मुस्कुराते चेहरे के साथ लोगों से मिला करें। ये अखलाक के मेयार हैं। और अपने नफ्स और नफसानी ख्वाहिशात को कंट्रोल करें, ये अखलाक के मेयार हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये सारी की सारी बातें मौजूद थी। तो आपके ये अखलाक और किरदार हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मर्तबा एक बद्दू आया, एक बद्दू एक देहाती आया मांगने के लिए आया। अब बद्दू देहाती आदमी, उसके पास वो अखलाक किरदार नहीं होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जोर जोर से पुकारना शुरू किया, यहां तक कि आपकी चादर पकड़ के खींचा और आपकी चादर आपके चेहरे मुबारक पे लग गई और लग जाने से आपको निशान पड़ गई और जोर से खींचा उसने और कहा कि मैं परेशान हाल हूं, मुझे सकात में से सदकात में से दिया करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे पलट के देखे कि देहाती बद्दू आदमी, आप देखकर मुस्कुरा दिए। ऐसी हालत में आप देखकर मुस्कुरा दिए हैं तो याद रखिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अखलाक और किरदार हैं। मदीने की एक दीवानी औरत, दीवानी औरत, लोग सब उसको दीवानी समझते थे, कोई उससे बात करने तैयार नहीं। वो आती आने के बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पकड़ती और कहती चलिए मेरे साथ, आपसे कुछ काम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके साथ हो लेते हैं। ये नहीं कहते तो दीवानी पागल कहे कि जा, मेरा ये ऊंचा मुकाम है मर्तबा नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके साथ चलते हैं, चलो क्या देखते हैं इसके क्या हाजत और जरूरत है। थोड़ी दूर जाने के बाद वो औरत खुद ब खुद हाथ छोड़ देती है और कहती है कि ठीक है अब जाइए। पागल औरत है, लेकिन नबी ने उसके भी जज्बात एहसास की कदर किए हैं और उसके साथ भी ये सलूक किए हैं। याद रखिए आपके अखलाक व किरदार का क्या बताऊं कि आपने अखलाक व किरदार को ईमान से जोड़ा है। कहा कि तुम में सबसे बेहतरीन इंसान ईमान के एतबार से वो है, अकमलुल मुमिनीना ईमाना अहसनुहुम अखलाका, जिसके अखलाक अच्छे हैं वही ईमान में मुकम्मल है, जिसके अखलाक अच्छे नहीं है उसके ईमान मुकम्मल नहीं हो सकते हैं। तो आज मैंने आपके सामने अर्ज किया कि नबी से हद दर्जा मोहब्बत होनी चाहिए। क्यों मोहब्बत होनी चाहिए? क्योंकि नबी के पास ये चार कमालात हैं, आपके जाहिरी खूबसूरती, आपके एहसानात, आपके अखलाक और आपके कमालात, जो किसी और के पास उतने नहीं है। तो आपसे इतनी ज्यादा मोहब्बत हो जो किसी और से ना हो। और ये मोहब्बत का लाजिमी तकाजा ये है कि नबी की इताअत और फरमाबरदारी हो, जैसे कि हमने कल मालूम किए हैं। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको कई सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा हम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद।